को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिए। जी एसएम के एंटरटेनमेंट के साथ शायद महबूब करलाल, कैसे हैं आप जी? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, सब खैर वाफियत से होंगे। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जी गलियात की खूबसूरत वादी और जन्नत नज़ीर नथिया गली में। सोचा थोड़ी सी आपको सैर करवा देते हैं। अभी यहाँ का मौसम जो है काफ़ी प्यारा हो रहा है, फॉगी वेदर है और शाम का टाइम है, सूरज ग़रूब हो चुका है और ये बड़ा ही प्यारा मंज़र है। फॉग भी है और ये धुंध आपको नज़र आ रही होगी। तो चलें आपको विज़िट करवाते हैं जी होम टाउन का। ये व्यू जो है हमारे घर के पास से नथिया गली का विज़िट करवाते हैं जी।